नमस्कार, आपने लॉगिन किया है वन इंडिया हिंदी यूट्यूब चैनल। हम भले ही वहां नहीं गए हों, लेकिन ऐसी जगहों के बारे में जानने के लिए हमारे मन में जिज्ञासा जरूर होती है, जैसे स्पेस। जी हाँ, अंतरिक्ष को लेकर भी हमारे मन में तरह तरह के ख्याल आते हैं कि आखिर कैसा दिखता होगा और जमीन से दूर आसमान में जिंदगी कैसी होती होगी। हम आपको स्पेस पर तो नहीं ले जा सकते, लेकिन वो एहसास दिला सकते हैं जो आप स्पेस में रहते हुए अपने कान से सुन सकते हैं। दरअसल इस वीडियो में हम आपको अंतरिक्ष से आने वाली आवाजों के बारे में बताने जा रहे हैं कि आखिर वो कैसी होती हैं, उनको सुनकर कैसा महसूस होता है। इस बात का आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते कि स्पेस से कितनी भयानक आवाजें आती हैं। ऐसे कई सवाल हैं जिनका जवाब हमें अब तक नहीं मिल पाया है, लेकिन नासा ने एक सवाल का जवाब दे दिया है। आखिर अंतरिक्ष से कैसी आवाजें आती हैं? जी हाँ, नासा ने 22 ऑडियो टेप जारी किए हैं जो सुनने में काफी डरावनी लग रही है। नासा ने स्पेस साउंड नाम से ऑडियो क्लिप जारी किया है जिसमें 22 आवाजें हैं जो सुनने में काफी डरावनी लग रही हैं। इन आवाजों को सुनने में ऐसा लग रहा है कि अंतरिक्ष काफी गुस्से में है और आवाज कुछ ऐसी है जैसे कोई जोर जोर से पत्थर मार रहा है। नासा ने यह खुद माना है कि प्लाज्मा वेव्स में ऐसी आवाजें आती हैं जैसे समुद्र दहाड़ मार रहा हो, और इसमें से रिदम कोकोफोनी बनाता है। इन आवाजों में शनि और बृहस्पति जैसे ग्रहों की भी आवाजें हैं जो काफी डरावनी लग रही हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और खबरों के लिए लॉगिन करिए वन इंडिया हिंदी यूट्यूब चैनल।